गाइस ये जो आप मेरे पास मोबाइल फोन देख रहे हो मेरे पास काफी टाइम से पड़ा हुआ था, लेकिन अब नहीं चलता क्योंकि इसका बैटरी ही नहीं है। चलो कुछ जुगाड़ लगाते हैं। तो सबसे पहले एक छोटा बैटरी ले लेंगे। इस बैटरी की एमएच देखे तो 1200 mAh का बैटरी है, लेकिन मोबाइल की जो बैटरी था उसका था 1500 mAh, लेकिन हम 1200 से भी काम चला सकते हैं। तो चलो बैटरी को लगा देते हैं। बैटरी को एडजस्ट करके अच्छे से लगा देंगे, कागज से जम्पर लगा देंगे अच्छे से ताकि बैटरी ना हिले। तो कागज से जम्पर लगा देने के बाद आप देख ही सकते हो हमारा जो मोबाइल का बैटरी था वो रेडी हो चुका है। और आप चलो इसको ऑन करके देखते हैं। पावर बटन को दबा देंगे। तो मोबाइल के पावर बटन को दबाने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी GT स्टार प्रो का लोगो आ चुका है। मतलब हमारा जो बैटरी था वो पूरा तरीके से काम कर रहा है। तो गाइस आप देख ही सकते हो हमारा जो मोबाइल था वो कम्प्लीटली वर्क कर रहा है। चलो इसको चार्ज पे लगा के देखते हैं यह चार्ज होता है या नहीं। तो गाइस आप देख ही सकते हो हमारा जो मोबाइल था वो चार्ज हो रहा है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब।